نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم عزیز طلبہ و طالبات ہم اسلامیات کے لیکچر کا آغاز کرتے ہیں آج اس سے پہلے ہم نے بچے سورۃ الزلزال اپنی مکمل کی اس کی پڑھائی وضاحت اس کے معنی تراجم سوالات آج ہم اپنا سبق نمبر ایک شروع کریں گے ایمانیات اور عبادات ایمانیات اور عبادات تو سب سے پہلے ہمیں رسالت کے مطلب کا پتہ ہو کیونکہ اس سبق میں ہم عقیدہ رسالت کے بارے میں پڑھیں گے یا رسالت کسے کہتے ہیں اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے نبی اور رسول کے بارے میں فرق بھی جانیں گے تو رسالت کا کیا مطلب ہے رسالت جس کے معنی ہے پیغام پہنچانا میں پہلے آپ کو تھوڑا سا بتاتی ہوں جنرل پھر اس کے بعد ہم اپنی بک کی ریڈنگ کریں گے ساتھ ساتھ الفاظ معنی بھی میں آپ کو بتاؤں گی پینسلز آپ لوگ اپنے پاس رکھ لیں تاکہ ساتھ ساتھ آپ لوگ اپنی میننگز نوٹ کرتے جائیں تو بچے سب سے پہلے آ جائیں رسالت کی طرف رسالت جس کے معنی کیا ہے پیغام پہنچانا اور جس کے ذریعے پیغام بھیجا جائے اسے رسول کہا جاتا ہے رسالت جس کے معنی پیغام پہنچانا اور جس کے ذریعے پیغام بھیجا جائے اسے رسول کہا جاتا ہے جبکہ فارسی میں رسول کا مترادف لفظ پیغمبر ہے گویا رسالت کا لفظ ہر طرح کی پیغام رسانی کے لیے استعمال ہوتا ہے عقیدہ رسالت یہ ہے کہ اس بات کا یقین رکھے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانیت کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے انبیاء کرام کو مبعوث کیا یعنی بھیجا تو اب ہم پہلے عقیدہ سمجھ لیتے ہیں عقیدہ کسے کہتے ہیں لفظ عقیدہ عقائد کی جمع ہے اور لفظ عقد کا مطلب ہے گرا یا گانٹھ جس کو ہم پشتوں میں غوٹا بولتے ہیں جس کو ہم مضبوطی سے باندھ لیتے ہیں تو پھر اس کو کھولنا تھوڑا سا یعنی غوٹے کو مشکل ہوتا ہے جس کو ہم پشتوں میں بولتے ہیں غوٹا اور اردو میں گرا یا گانٹھ تو عقیدہ کا مطلب ہے کہ بالکل اپنے آپ کو مضبوطی سے ہر طرح سے جوڑ لینا ان چیزوں سے تو یہ عقیدہ کہلاتا ہے اور اس بات کا کیا ایمان لانا اور مضبوطی سے اور سچے دل سے اس کو قبول کرنا اب عقیدہ رسالت کا مطلب کیا ہوا عقیدہ رسالت کا مطلب ہوا کہ رسولوں پر ایمان لایا جائے تو ہم اپنے چیپٹر کو جو سٹارٹ لیتے ہیں کہ رسالت کا معنی اور مفہوم تو سب سے پہلے میں نے آپ کو ابھی عقیدہ رسالت کے بارے میں بتایا تو ہم بک میں بھی ریڈنگ کرتے ہیں شروع کرتے ہیں عقیدہ رسالت اسلام کا ایک بنیادی عقیدہ ہے بنیادی ضروری اہم عقیدہ ابھی میں نے بتایا آپ کو کہ کس کی جمع ہے لفظ عقیدہ عقائد کی جمع ہے اور لفظ عقد کا مطلب کیا ہے گرا یا گانٹھ ضروری کہ رسولوں پر ایمان یہ کیا ہے اسلام کا ایک بنیادی عقیدہ ہے جس کے بغیر کوئی بھی دائرہ اسلام میں داخل نہیں ہو سکتا دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے لیے ہمیں کن چیزوں کا ضروری ایک دو چیزیں بچے ضروری ہے جس کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے ایک ہمیں اسلام کے بنیادی عقائد کا پتہ ہونا چاہیے کہ ہمیں کن چیزوں پر ایمان لانا ہے اور ایک ہمیں اسلام کے بنیادی ارکان کا پتہ ہونا چاہیے کہ اسلام کے بنیادی ارکان رکن کی جمع ہے کہ اسلام کے کون کون سے اہم ارکان ہیں بنیادی ارکان ہیں تو پہلے آپ اسلام کے بنیادی عقائد کے بارے میں جانیں بنیادی عقائد کون سے ہیں کہ جس کو ہم جو ایمان مفصل میں بیان ہوئے ہیں تفصیل سے وہ کیا ہے آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت اس کا ترجمہ کیا ہے کہ میں ایمان لائی یا لایا اللہ پر اس کے رسولوں پر اس کی کتابوں پر اس کے فرشتوں پر اور قیامت کے دن پر
और तकदीर के अच्छे और बुरे होने पर कि ये अल्लाह की तरफ से है, तो इन तमाम चीजों पर ईमान लाना ये क्या कहलाता है, ये इस्लाम के बुनियादी अकायद है। तो बुनियादी अकायद में क्या चीज शामिल है, रसूलों पर ईमान। तो हमारा जो रिसालत का मायने और मफहूम में जो मैंने आप लोगों को पहली चीज बताई कि ये इस्लाम का एक बुनियादी अकीदा है जिस पर ईमान लाना बहुत जरूरी है, और अगर हम इस पे ईमान नहीं लाएंगे तो हम दायरे इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकते, हम मुसलमान नहीं हो सकते, हम ईमान वाले नहीं हो सकते। अब अगर हम ये कहें कि हम अल्लाह ताला पर ईमान ले आए हैं, हम रसूलों पर ईमान ले आए हैं, लेकिन हम उसकी किताबों को नहीं मानते तो हम मुसलमान नहीं है। अगर हम रसूलों पर ईमान नहीं लाते और अल्लाह पर ईमान लाते हैं, उसकी किताबों को मानते हैं, तो भी हम मुसलमान नहीं है। तो मुसलमान होने के लिए हमें इन तमाम बातों पर ईमान लाना है जो मैंने आपको अभी बताई, अल्लाह पर, उसके रसूलों पर, उसकी किताबों पर, उसके फरिश्तों पर, कयामत के दिन पर, तकदीर के अच्छे बुरे होने पर, इन तमाम चीजों पर हम ईमान लाएंगे तो ही हम ईमान वाले कहलाएंगे। तो यहाँ पर जो हमारा लफ्ज है रिसालत, अकीदा रिसालत, तो ये इस्लाम का एक बुनियादी अकीदा है। तो हम अगर इस पर ईमान लाएंगे नहीं तो हम मुसलमान नहीं कहलाएंगे, क्योंकि नेक्स्ट लाइन इसकी है ना कि जिसके बगैर कोई भी दायरा इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकता। तो बच्चे आप लोगों को क्लियर हो गया कि अकीदा किसे कहते हैं और फिर रिसालत के बारे में मैंने आपको बताया। अब आ जाए नेक्स्ट लाइन पे, रिसालत के लफ्जी मायने क्या है, पैगाम पहुंचाने के हैं। रिसालत के लफ्जी मायने पैगाम पहुंचाने के हैं। अब ये जो पैगाम कौन पहुंचाता है, ये रसूल पहुंचाता है। जिसके जरिए पैगाम पहुंचाया जाता है वो क्या कहलाता है, वो रसूल कहलाता है। रिसालत अल्लाह ताला और इंसान के दरमियान पयाम रसानी, पयाम का मतलब है पैगाम, रसानी का मतलब है पहुंचाने। पयाम रसानी के उस निजाम का नाम है जिसमें अल्लाह ताला के अब क्या पैगाम पहुंचाया जाता है, वो अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाया जाता है, अल्लाह ताला के अहकाम पहुंचाए जाते हैं, और किसको पहुंचाए जाते हैं, उसके बंदों तक पहुंचाए जाते हैं। और जिस शख्स को अल्लाह ताला तमाम बंदों में इस जिम्मेदारी के लिए मुंतखब फरमाता है उसको रसूल या नबी कहते हैं। नबी के मायने है खबरें, खबर देने वाला, और रसूल के मायने है पैगाम पहुंचाने वाला। बच्चे मैंने तो आप लोगों को इस्लाम की बुनियादी अकायद का बता दिया, लेकिन मैंने बुनियादी अरकान नहीं बताया आपको, तो पहले आप बुनियादी अरकान भी सुन लें। बुनियादी अरकान कौन से हैं, कलमा तैयबा, नमाज, रोजा, ज़कात, हज। जिस पर ईमान नहीं लाएंगे तो भी हम मुसलमान नहीं होंगे। तो जब दायरे इस्लाम में दाखिल होने के लिए इन तमाम चीजों पर अमल करना जरूरी है, ठीक है। इस्लाम के बुनियादी अकायद के बारे में मैंने आपको बताया, और अब मैंने आपको इस्लाम के बुनियादी अरकान के बारे में बताया। अब आ जाए, यहाँ पर हमने दो चीजें पढ़ी हैं, एक है रसूल और एक है नबी। तो सबसे पहले आप जान लें कि रसूल और नबी में फर्क क्या है। तो रसूल का हम मायने लफ्ज जो है ये क्या है, नबी है। रसूल का हम मायने लफ्ज नबी है, और नबी का लफ्ज नबा से लिया गया है, माखूज है। माखूज का मतलब होता है लिया गया है, और जिसके लोगों ही मायने है गैब की खबरें देने वाला। किस चीज की खबरें देने वाला, गैब की खबरें देने वाला। और चूंकि रसूल लोगों को अल्लाह ताला के अहकाम से आगाह करता है, इसलिए उसको नबी भी कहा जाता है। अब देखें टोटल हमारे कमो बेश नबी और रसूल अल्लाह ने इस दुनिया में भेजे हैं वो है 1,24,000 कमो बेश, 1,24,000 कमो बेश अल्लाह ताला ने नबी और रसूल भेजे हैं, जिनमें 313 रसूल हैं और बाकी सारे नबी हैं। अब देखिए हर रसूल नबी होता है, हर रसूल नबी होता है, लेकिन हर नबी रसूल नहीं होता। अब ये फर्क, ये दो चीजें आप लोगों ने याद रखनी है। अभी मैं आप लोगों को रसूल और नबी में फर्क भी बताऊंगी। तो टोटल पहले आप ये नोट कर लें कि 1,24,000 कमो बेश, इसका मतलब है कम भी हो सकते हैं ज्यादा भी हो सकते हैं, अल्लाह ताला ने नबी और रसूल भेजे, जिनमें 313 जो हैं ये रसूल हैं और बाकी सारे नबी हैं। और इन पर कुछ पर किताबें भी नाजिल हुई और कुछ पर सहीफे भी नाजिल हुए। तो चार आसमानी किताबों के नाम आप लोगों को पता है, तौरात,
जबूर, इंजील, कुरान मजीद, और कुछ पर सहीफे नाजिल हुए, और टोटल सहीफे 100 जो हैं वो नाजिल हुए हैं, 100 सहीफे। और जिन अंबिया कराम पर नाजिल हुए वो भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले हम रसूल और नबी में फर्क जान लेते हैं। यहाँ पर आप लोगों ने पढ़ा ना कि पहले तो मैंने आपको अकीदा रिसालत के बारे में बता दिया कि वो किसका पैगाम पहुंचाते हैं, अल्लाह के पैगाम पहुंचाते हैं, और किसको पहुंचाते हैं, बंदों को पहुंचाते हैं अल्लाह के। लेकिन और जो पहुंचाने वाले होते हैं वो कौन होते हैं, उनको नबी कहते हैं या रसूल कहते हैं। तो अब नबी और रसूल में फर्क जान लें। रसूल वो है जो मुखातिबीन, मुखातिबीन का मतलब होता है कि जिनकी तरफ वो भेजा जाता है या जिनसे वो मुखातिब होता है। मुखातिबीन को शरीयत, शरीयत कहते हैं उस वक्त के लिए जो अहकामात उनको मिलते हैं, जदीदा पहुंचाए, जदीदा मतलब होता है नई शरीयत, जो पहली दफा, जो किसी को पहले पता ना हो। पेज नंबर है हमारा 5, सबक ईमानियात और इबादत, और पहला पेज है इसका 5 पेज पे है ये सबक। अच्छा जी, रसूल और नबी में फर्क मैं आपको बता रही हूँ कि रसूल वो है कि जो मुखातिबीन को शरीयत जदीदा पहुंचाए, जदीदा मतलब होते हैं नई, खास शरीयत यानी कि जो इसके अहकामात हुए हैं वो उस रसूल के एतबार से भी नए हों, यानी वो रसूल पर भी नए, उसको उसके लिए भी नए हों, जैसे तौरात वगैरह, या सिर्फ उनकी उम्मत के एतबार से नए हो, यानी कि या उम्मत को जो भी है वो अहकामात पहली दफा मिले। तो ये क्या है, रसूल और नबी में फर्क मैं आपको बता रही हूँ। जैसे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की शरीयत जो दरअसल हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कदीम शरीयत ही थी, लेकिन कौम जुरहम जो थी ये एक दूसरी कौम थी जो मक्का में आबाद हुई थी, तो उसके लिए वो नई थी। जबकि नबी, अब देखें ये रसूल वो जिसको नई शरीयत मिले, ठीक है, या जिस कौम के लिए वो शरीयत, या नबी के लिए तो वो है कि वो नई हो या पुरानी शरीयत हो, या लेकिन जो जिस कौम की तरफ वो बयान कर रहे हैं अहकामात, या उसके लिए वो नए हो, तो ये रसूल कहलाता है। लेकिन अब नबी क्या है, जबकि नबी वो है जो साहिब वही हो, यानी उसको भी अल्लाह की तरफ से वही मिलती है, लेकिन खा ये इसका मतलब ये है कि मतलब नबी को भी शरीयत मिलती है, लेकिन वो ये नहीं होता कि जदीद की तबलीग करे या वो पुरानी तबलीग करे शरीयत की। जैसे अक्सर अंबिया कराम बनी इसराइल में नाजिक मतलब भेजे गए हैं, और उस वक्त की तबलीग जो करते थे बनी इसराइल में, जो जो अहकामात उसके उस वक्त के मुताबिक नाजिल होते थे, तो वो नबी उस वक्त उसकी तालीम करते थे। तो लेकिन ज्यादा नबी जो हैं वो बनी इसराइल में मबूस हुए हैं, और जहां जहां जरूरत होती थी जैसे किसी खास इलाके, कौम, कबीले की तरफ भेजे जाते थे, और जहां पर उनमें जो जो बुराई पाई जाती थी तो बस वो उसी के लिए, उसके बारे में वो उसको रोकने के लिए, अल्लाह ताला पर ईमान लाने के लिए, अल्लाह ताला की वहदानियत और गलत कामों से रोकने के लिए, और लोगों को राह रास्त पर लाने के लिए अल्लाह ताला के पैगामात पहुंचाते थे। अब बच्चे रसूल और नबी में फर्क आपको पता चल गया कि रसूल वो होता है, रसूल हर रसूल नबी होता है, लेकिन हर नबी रसूल नहीं होता। रसूल को जिसको किताब मिली हो, सहीफे मिले हों, वो रसूल कहलाता है, और नबी वो जो किसी और नबी की शरीयत जदीद या कदीम को आगे या उस वक्त के अहकामात के मुताबिक बातें बताए, तो वो नबी कहलाता है, गैब की खबरें देने वाला। अब बच्चे देखिए, मैंने पूछे, मैंने ये तादाद जरा फिर से बता दी, 124,000 कमोबेश में ये नबी और उसके रसूल थे। मैंने आपको बताया 124,000 कमोबेश अल्लाह ताला ने नबी और रसूल भेजे, जिनमें 313 जो हैं वो क्या है, नबी हैं, रसूल हैं। 313 जो हैं वो रसूल हैं, और बाकी तमाम जो हैं वो सारे नबी हैं। 313 हैं और बाकी सारे नबी हैं, ठीक है बच्चे। अच्छा जी,
अब सहीफों के बारे में जान लें, सहीफे क्या है, सहीफे 100 सहीफे नाजरे चंद छोटी सी किताब जिसको हम कहते हैं, चार बड़ी किताबों के अलावा एक छोटी किताब। अच्छा बच्चे, रसूल के बारे में बताया कि जो जिसको शरीयत मिली हो नई, जो किताब मिली हो जिसको, और तमाम जो है उस कौम के लिए भी वो नई हो और उस नबी के लिए भी, और उसको बाकायदा किताब मिले, ठीक है ना, तो ये उसको रसूल कहते हैं। और अब देखिए सहीफों के बारे में मैं आपको बता रही थी, सहीफे चार बड़ी किताबों के अलावा एक छोटी किताब जिसमें उस जमाने और उस वक्त के मुताबिक अहकामाते इलाही का जिक्र हो हुआ हो वो सहीफा कहलाता है। सहीफा क्या है कि चार बड़ी किताबों के अलावा एक छोटी सी किताब जिसमें उस जमाने और उस वक्त के मुताबिक अहकामाते इलाही का जिक्र हुआ हो, यानी कि जैसे जैसे जरूरत हो जिस कौम में उसकी तरफ जो अहकामात नाजिल किए जाए और वो छोटे चंद एक अहकामात उस कौम के उस वक्त के मुताबिक, तो वो सहीफा कहलाता है। अल्लाह ताला ने 100 सहीफे उतारे हैं और वो 100 सहीफे किन नबियों पर उतरे हैं, हजरत मूसा अलैहि सलाम पर 50 और हजरत मूसा अलैहि सलाम पर किताब भी उतारी गई, हजरत शीस अलैहि सलाम पर 30, 30, हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम पर 10, हजरत इदरीस अलैहि सलाम पर 10। तो टोटल 100 सहीफे अल्लाह ताला ने उतारे हैं, 30 सहीफे हजरत शीस अलैहि सलाम पर, 50 हजरत मूसा अलैहि सलाम पर, 10 हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम पर और 10 हजरत इदरीस अलैहि सलाम पर। तो बच्चे अब आ जाएं इस पैराग्राफ की तरफ, मैंने आप लोगों को बता दिया सहीफों के बारे में भी, नबी और रसूल के बारे में भी। पहला पैराग्राफ जो हमने अभी पढ़ा था कि रिसालत का मायने और मफहूम, तो रिसालत के बारे में मैंने आपको बताया, अकीदा के बारे में मैंने आपको बताया कि अकीदा क्या है, फिर मैंने आपको रिसालत के बारे में बताया, फिर मैंने आपको रसूल और नबी में फर्क बताया कि रसूल क्या होता है, रसूल कौन होता है, और नबी, नबी के बारे में मैंने आपको बताया। तो बच्चे इन इस चीज को पहले समझना जरूरी है, क्योंकि ये चैप्टर जो है हमारा, इस चैप्टर में क्या है, हम रसूलों पर ईमान के बारे में पढ़ेंगे। अब नेक्स्ट पैराग्राफ के बारे में आ जाए, रसूल और नबी में फर्क भी मैंने आपको बताया कि रसूल कौन होता है, नबी कौन होता है, रसूल का पैगाम पहुंचाने वाला, नबी गैब की खबरें देने वाला, वो भी हमने पीछे डिटेल में बता दिया। अब नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ आ जाए, अंबिया और रसूलों पर अल्लाह ताला की तरफ से वही नाजिल की जाती है और वो अपने माशरे के साले तरीन, साले का मतलब होता है नेक, बहुत ज्यादा नेक, और मुत्तकी, मुत्तकी का मतलब होता है अल्लाह से डरने वाले, मुत्तकी अल्लाह से डरने वाले इंसान होते हैं, हर किस्म के गुनाहों और लग्जिशों, लग्जिशों का मतलब होता है बुराइयां, गुनाहों बुराइयों से मासूम और महफूज होते हैं। अल्लाह ताला की आयात इंसानों पर तिलावत करते हैं और उनको किताब और हिकमत की तालीम देते हैं, किताब और हिकमत, हिकमत का मतलब होता है अकलमंदी दानाई की तालीम देते हैं और उनको रूहानी और जिस्मानी पाकीजगी की तालीम देकर बुराइयों से पाक करते हैं। तो बच्चे इस पैराग्राफ में हमने अंबिया के बारे में कि अंबिया पर क्या की जाती है, वही नाजिल की जाती है, और अंबिया को ये नबी का मुंतखब करना, और ये कोई जैसे आजकल हम देख लें कि जॉब के लिए अगर हम जाते हैं तो हमें पहले एनटीएस से टेस्ट वगैरह पास करना पड़ता है, हमें उस वो डिग्री हासिल करनी होती है, फिर हमें वो जाके पोस्ट मिलती है, उस पोस्ट के लिए हम अप्लाई करते हैं, अगर हम उसके लिए एलिजिबल होते हैं तो फिर हम वो जॉब हमें मिलती है। लेकिन अंबिया और रसूलों पर जो है ये इसकी सिलेक्शन अल्लाह ताला करते हैं और ये बहुत ज्यादा माशरे के साले नेक और अल्लाह से डरने वाले लोग होते हैं और ये मेहनत और रियाजत यानी कि कोशिश से हासिल नहीं होता ये ओहदा,
ये अल्लाह ताला जिसको मुंतखब करना चाहे तो अल्लाह ताला उनको रसूल या नबी बनाते हैं। और अंबिया और रसूलों पर अल्लाह की तरफ से क्या की जाती है, वही नाजिल की जाती है। अच्छा बच्चे, आज के लिए इतना ही है, ये टू पैराग्राफ्स। ये दोबारा जो है हम फिर यहाँ से शुरू करेंगे, नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन होगी। तो आप लोगों ने अच्छे तरीके से नबी और रसूल और ये रिसालत इसके बारे में मैंने आपको बताया, तो अगर मैं पूछूंगी आपसे, क्वेश्चंस करूंगी, तो आप लोगों को पता होना चाहिए ये रसूल और नबी में फर्क क्या है और अकीदा।